अस्सलाम वालेकुम। पाकपैदा.com के साथ मैं हूं वैसैदर। अफसोसनाक वाक़या हम आपको बताते चलें कि आप लोगों ने वैसे देख भी लिया होगा टीवी पे, हमने भी अपनी गुज़िश्ता पोस्ट में आप लोगों को आगाह किया कि मरी में शदीद बर्फ़बारी होने की वजह से और गाड़ियां फंसे होने की वजह से अब तक तकरीबन 20 अफराद जो है अपनी गाड़ियों के अंदर जाँ बहक हो चुके हैं। इस वक्त भी इमदादी कार्रवाइयाँ वहाँ पर जारी हैं और इसकी असल वजह क्या थी वो हम आपको बताते चलें कि इसकी असल वजह ये खाली सर्दी ही नहीं थी कि लोग सर्दी की वजह से, ठिठुरने की वजह से जाम बहक हुए हैं या भूख की वजह से जाम बहक हुए। असल वजह इसकी ये थी कि गाड़ियां जो हैं स्टार्ट थी, लोगों ने सर्दी से बचाव के लिए गाड़ी के हीटर्स ऑन किए हुए थे, गाड़ी का इंजन स्टार्ट था, लेकिन बदकिस्मती से गाड़ी के अंदर कार्बन मोनोऑक्साइड गैस भरने की वजह से उन लोगों में हलाकत हुई। हम आपको बताते चलें कि कार्बन मोनोऑक्साइड गैस जो होती है वो एक खामोश कातिल भी कंसीडर की जाती है, यानी कि लोग उसको इनहेल कर लेते हैं और उन्हें बिल्कुल भी नहीं पता चलता कि वो कार्बन मोनोऑक्साइड गैस इनहेल कर रहे हैं। और जहाँ पे वेंटिलेशन बिल्कुल ना हो और वो गैस इनहेल करते रहें लोग, तो उनमें वो गैस जो है जानलेवा भी साबित हो सकती है। तो यही हुआ गुज़िश्ता रात जो है लोग हज़ारों की तादाद में गाड़ियों में फंसे हुए थे, हज़ारों गाड़ियाँ मरी की जानिब जाना चाह रही थी। लोग स्नोफॉल इंजॉय करने के चक्कर में अपने घरों से तो निकले थे, लेकिन उन्हें क्या पता था कि वो अपने घरों को वापस नहीं लौट पाएंगे। तो यही हुआ कि लोगों ने अपनी गाड़ी का इंजन स्टार्ट रखा, हीटर्स ऑन रखे और शदीद सर्दी और बर्फ़बारी होने की वजह से जो है एग्जॉस्ट के जितने भी पाइप होते हैं उनमें ब्लॉकेज आ गई, उनमें बर्फ़ जम गई, जिसकी वजह से सारी कार्बन मोनोऑक्साइड गैस जो है वो गाड़ियों में भरना शुरू हो गई और लोग उसे इनहेल करते गए। इसकी सबसे जो लोग अगर हमसे सवाल करें कि इसके क्या सिम्टम्स होंगे, लोगों को कैसे पता चलेगा, तो हम आपको बताते चलें कि इसके जो है सिम्टम्स बिल्कुल ना होने के बराबर होते हैं। यानी कि इस गैस की कोई ना ही स्मेल होती है, ना ही इसका कोई कलर होता है, और जैसे ही आप इस गैस को इनहेल करते हैं तो आपको चक्कर आने लगते हैं, आपके अंदर गुनूदगी तारी होने लगती है और आपको वॉमिटिंग फील होने लगती है, जिसकी वजह से आप नींद में चले जाते हैं और वो नींद जो है वो आपकी आखिरी नींद साबित होती है। तो काइंडली हमारी लोगों से यही अपील है कि अगर वो किसी भी बर्फ़ के तूफ़ान में फंसें या शदीद बर्फ़बारी में फंसें तो अपनी गाड़ी को जो है उसका जो इंजन है उसको काइंडली ऑफ करें। और जो सर्दी से बचने के लिए है वो, अगर आपको सर्दी से बचना ही है तो किसी महफूज मुकाम पर मुंतकिल हो, ना कि आप गाड़ियों में विंडो बंद करके और इंजन स्टार्ट करके हीटर ऑन करके आप बैठें। तो अगर आपको सर्दी से बचना ही है तो किसी महफूज मुकाम पर मुंतकिल हों, गाड़ियों को ऑफ करके साइड पर खड़ा कर दें जब तक ट्रैफिक या बर्फ़ जो है वो क्लियर ना कर दी जाए। तो ये बड़ा अफसोसनाक वाक़या मरी में पेश हुआ है। शायद ही कोई हिस्ट्री में हमारे पास ऐसा इंसिडेंट मरी में पेश आया हो, लेकिन हुकूमत को भी चाहिए था कि जो है रास्ते ऑलरेडी पहले से बंद कर देने चाहिए थे। लेकिन गुज़िश्ता रात हमने देखा कि हज़ारों नहीं बल्कि लाखों गाड़ियाँ मरी की जानिब रवां थी और वो पूरा जो हाईवे है मरी जाने वाला वो मुकम्मल तौर पर शदीद ट्रैफिक जाम से भरा हुआ था। हमारी वहाँ के मुकामी लोगों से यही अपील है कि लोगों को निकाल के बाहिफाजत मुंतकिल करें महफूज मुकाम पर, क्योंकि अभी भी काफ़ी सारी गाड़ियाँ वहाँ पे फंसी हुई हैं, बर्फ़ में धंसी हुई हैं। तो जब तक रोड क्लियर ना हो जाए, जब तक जो है बर्फ़बारी का सिलसिला मुकम्मल तौर पर ना रुक जाए, तो काइंडली लोगों को अपने पास ही रखें। मुकामी लोगों से हम यही रिक्वेस्ट करेंगे और जो व्यूवर्स हमें देख रहे हैं हम उनसे यही कहेंगे कि बर्फ़बारी को फ़िलहाल देखने हरगिज़ ना जाइए ऐसे मुकामात पर, क्योंकि रोड भी जगह जगह से ब्लॉक हैं। और दूसरा ये कि अभी भी मरी में इस वक्त लाखों लोग इस वक्त वहाँ पे मौजूद हैं। मरी में समझे कि चलने की जगह नहीं है, इतना रश है वहाँ पे, तो आप लोग वहाँ जाएंगे और फंसेंगे। तो इसलिए काइंडली रोड मरी की तरफ जाने वाले रोड को अभी बिल्कुल अवॉइड कीजिए, गैर ज़रूरी बिल्कुल सफ़र ना कीजिए। और हमारी गवर्नमेंट से भी एक शिकायत है कि जब उनको पता था कि हज़ारों और लाखों गाड़ियाँ मरी की जानिब निकल रही हैं तो पहले से ही रोड्स को ब्लॉक कर देना चाहिए था, बंद कर देना चाहिए था। तो लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं हो सका और हमें ये इतनी सारी अमवात देखना पड़ी। तो वैसैदर को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह ताला अगली वीडियोज़ में मज़ीद जैसे जैसे हमें तफसील मौसूल होती रहेंगी हम आप लोगों को आगाह करते रहेंगे। शुक्रिया।